लक्ष्य ई बाइक की वायरिंग हार्नेस और मल्टीमीटर, वायरिंग हार्नेस है, मल्टीमीटर है, इन दोनों का उपयोग कैसे किया जाता है और ई रिक्शा में या ई बाइक में आने वाली प्रॉब्लम्स को कैसे ढूंढा जाता है। ये देखिए, ये वायरिंग हार्नेस ये ई रिक्शा का वायरिंग हार्नेस है। ये हेडलाइट का प्लग है, इसे हम लास्ट में यूज़ करेंगे। ये लूप है जो बैटरी में लगती है। ये फ्लैशर, कहते हैं। ये इंडिकेटर को फ्लैश करता है, बंद चालू फ्लैश करता है, फ्लैशर कहते हैं इसे। ये है आपका वायरिंग हार्नेस। और इसका यूज़ कैसे किया जाता है, ये दो पार्ट में आता है दोस्तों। पहला ये हो गया आपका बैटरी का 10 mAh का वायरिंग हार्नेस, और ये होता है आपका बाकी की जो एक्टिविटीज़ होती है, हेडलाइट, हॉर्न, इंडिकेटर या गाड़ी को चालू करना, बंद करना, टोटल एक्सीलेटर वगैरह सब सारी वायरिंग इसमें होती है। तो इसका हम कैसे यूज़ करें, तो फ्रंट पोजीशन हेडलाइट की तरफ जाएगा। ये रियर पोजीशन पे जाएगा, पीछे के टेल लाइट और इंडिकेटर की तरफ। ये आपके ड्राइवर सीट के नीचे जो डब्बा होता है, उस डब्बे में जहाँ कंट्रोलर होता है वहाँ पर आता है। वायरिंग हार्नेस को हम गाड़ी में नीचे से पूरी तरह से केबल टाई से बांध के पीछे वाले डब्बे में, अगर हम कंट्रोलर के पास ये हार्नेस को ऊपर लाते हैं तो इसका काम क्या होता है। सर्वप्रथम मैं आपको ये बता दूँ, इसमें ये MCB बटन होता है, ये ज़्यादा लोड होने पर ट्रिप हो जाता है इस तरह। तो सबसे पहले इसे लगाया जाए। इसे लगाने के लिए यहाँ पर 2 वायर छोड़ा जाता है, ये वाला, ये खुला, इसमें कोई किसी प्रकार का कोई लूप या कोई पिन नहीं होता, ये खुला होता है। इसे सबसे पहले हम MCB को लगा देंगे। उसके बाद सेकेंड स्टेज होता है ये येलो बॉक्स या इसे जंक्शन बॉक्स भी कह सकते हैं। इसके अंदर 5 नट दिए होते हैं। इस तरह से 5 नट होते हैं। इसमें कंट्रोलर से आने वाली ब्लैक वायर हार्नेस की ब्लैक में इसे लगा देंगे। जिस कंट्रोलर में वायर नहीं होती है, कुछ कंट्रोलर होते हैं इस प्रकार के, जो डायरेक्ट इसमें येलो बॉक्स का उपयोग नहीं होता, ये डायरेक्ट वायर यहाँ लगाई जाती है। तो ये एक वायर यहाँ माइनस पॉइंट पे लगाया जाएगा, एक लगाया जाएगा यहाँ प्लस पॉइंट पे, ठीक है। ये देखिए प्लस पॉइंट। उसके बाद में यहाँ 3 कलर की यहाँ कलर कोड का बहुत ज़्यादा महत्व होता है, तो कलर कोड का ध्यान रखिए। इस कंट्रोलर में लिखा हुआ है येलो, ब्लू और ग्रीन। तो येलो में मोटर की येलो वायर जाएगी, मोटी वाली तार, और ब्लू में जाएगी मोटर की ब्लू तार, और ग्रीन में जाएगी मोटर की ग्रीन तार, ठीक है। और प्लस में जाएगी रेड,
और माइनस में जाएगी ब्लैक कलर की अर्थ वाली तार। ये हो गई आपकी कंट्रोलर की वायरिंग। उसके बाद बचती है आपकी ये दो मोटी वायर, 10 mm की दो वायर बचती है। ये जाएगी आपकी चार्जिंग सॉकेट की, चार्जिंग सॉकेट जिससे आप चार्जर जिसे आप कनेक्ट करते हैं उसे चार्जिंग सॉकेट बोलेंगे। उस चार्जिंग सॉकेट में ये दो वायर जाएगी, रेड में रेड और ब्लैक में ब्लैक। उसके बाद आता है आपका मेन कनेक्शन। ये जो आपको 2 mm की वायर नज़र आ रही है, ये 2 mm की वायर में ये वाले कनेक्टर्स हैं। इसे आप अटैच करोगे तो आपको बैटरी का कनेक्शन, बैटरी जो हमने लगाई है तो बैटरी का कनेक्शन हमारी इस वाली हार्नेस में आ गया। क्योंकि ये हमारे पास दो हार्नेस अलग अलग थी, एक बैटरी की और एक 12 वोल्ट और एक्सीलेटर टोटल की वायर थी। तो इसको कनेक्ट करने से अब ये पूरी सप्लाई इसके अंदर आ गई है। ठीक है, अब इसमें सबसे महत्वपूर्ण होता है कंट्रोलर में आप ये 5 वाली वायर है, इसमें आप मोटर की सेंसर की पिन लगा दोगे, ये वाली। दूसरा ये है स्पीड की वायर, इसमें आप 1 2 3 स्पीड लगा सकते हैं या डायरेक्ट हाई स्पीड पे रखकर इसको लॉक कर सकते हैं। उसके बाद ये आता है आपका किलोमीटर, मीटर में जो किलोमीटर बताता है, स्पीड बताता है, ये RPM का वायर कहते हैं इसे। तो ये आ गया। उसके बाद में है ये थ्रोटल, एक्सीलेटर की वायर इसमें आती है। तो एक्सीलेटर की वायर आपकी आ गई। सामने में ये 3 कलर की ब्लैक, रेड और ब्लू कलर की वायर है, इसमें सफ़ेद पट्टी लगी हुई है। ये आ गई आपकी थ्रोटल की वायर, एक्सीलेटर की। ये एक्सीलेटर की वायर में देखिए आप, ब्लैक कलर ब्लैक में आ गया, रेड में आ गया और ये ब्लू वाला ये ग्रीन में आ गया। अब ये समझो ब्लू होगा या यहाँ पर ग्रीन होगा, किसी हार्नेस में ग्रीन होगा, किसी हार्नेस में ब्लू होगा। ये आ गया आपका यहाँ पर। तो ये हो गई इसकी। अब यहाँ पर आ गई रिवर्स, ये जो है ये वाली 2 पिन मिल इसे कहेंगे। ये आ गई आपकी रिवर्स में। तो इसमें आपका रिवर्स है, इसमें ये वाली, ये देखिए, ठीक है, 2 पिन फीमेल वाला इसमें हम रिवर्स में डाल देंगे। ये हो गई आपकी, ये मोटर सेंसर हो गई, ये आपकी स्पीड हो गई, ये आपकी रिवर्स हो गई, ये आपकी थ्रोटल हो गई। ठीक है, अब इसमें बचता है ये मेन वायर बचता है। तो ये मेन वायर के लिए आपका हार्नेस में से जो आता है वो ये वायर है, ये इस तरीके का उसमें कनेक्टर लगा हुआ है। ये आ गई आपकी मेन वायर। अब ये सामने में कहाँ से आती है, कहाँ जाती है, ये सारी चीज़ें मैं आपको अपने एक वीडियो में बताते रहूँगा। ये आपकी मेन वायर हो गई। इसमें आपका आएगा रिवर्स बजर, इसमें 12 वोल्ट सप्लाई डायरेक्ट दिया हुआ है। और जब हम ये एक सेम कलर की वायर है, ये दोनों जामुनी, तो जब हम इसको अर्थिंग देते हैं तो ये 12 वोल्ट के साथ में अर्थिंग जब रिवर्स बजर में जाता है तो रिवर्स हम बटन दबाते हैं तो रिवर्स की म्यूज़िक बजती है। ये हो गया हमारा रिवर्स के लिए। तो यहाँ रिवर्स का बजर लगेगा। दूसरा ये हो गया आपका कट ऑफ स्विच। कट ऑफ स्विच होता है ये होता है आपका कट ऑफ स्विच। ये ठीक है, एक सिंगल वायर लगी इसमें होगी, 2 पिन फीमेल में और 2 पिन मेल में एक सिंगल वायर। ये आपका कट ऑफ स्विच। कट ऑफ स्विच होता क्या है? कट ऑफ स्विच ये होता है कि जैसा हम ब्रेक मारते हैं तो हमारा टोटल काम नहीं करेगा, गाड़ी आगे नहीं बढ़ेगी। ठीक है, या फिर हम हाथ की ब्रेक लगाते हैं या हैंड ब्रेक लगा के रखते हैं तो हमारी गाड़ी ऑफ मोड में चली जाती है। मीटर चालू रहेगा, सब कुछ चालू रहेगा, मगर गाड़ी आगे नहीं बढ़ेगी। इसे कहते हैं कट ऑफ स्विच, वो इसका काम होता है। ठीक है, अब ये आ गई आपकी डीसी कन्वर्टर। डीसी कन्वर्टर क्या होता है? डीसी कन्वर्टर वो होता है जो 48 वोल्ट को 12 वोल्ट में कन्वर्ट करके उनको डीसी करंट देता है, जिससे हम हेडलाइट और इंडिकेटर चालू करते हैं। ये देखिए दोस्तों, ये है आपका डीसी कन्वर्टर। ये 48 वोल्ट को 12 वोल्ट में कन्वर्ट करता है, 12 वोल्ट डीसी में। तो हम इसे लगाएंगे, ये हमने यहाँ से लगा दिया। ये देखिए दोस्तों, ये होता है डीसी कन्वर्टर। ये 48 वोल्ट को 12 वोल्ट में कन्वर्ट करके ये हमें 12 वोल्ट डीसी करंट सप्लाई करता है, जिससे हम हेडलाइट और इंडिकेटर चालू करते हैं। इसे कहते हैं डीसी कन्वर्टर। ये हमने यहाँ लगा दिया। अब बचा है आपका आरपीएम किलोमीटर की वायर, जो मैंने आपको पहले बताया था, आरपीएम और किलोमीटर। आरपीएम किलोमीटर की वायर ये वाइट कलर की आती है हार्नेस में से,
और एक आपका ये आता है, ये देखिए इसका फीमेल, ये मेल पिन है, ये फीमेल पिन है। इसको हम यहाँ अटैच करेंगे। ये आ गया आपका RPM किलोमीटर की वायर। ये हो गई आपको कंट्रोलर की टोटल वायरिंग। ये रेड और ब्लैक यहाँ चले गई, यहाँ मोटर की वायर चली गई, ये आपकी मोटर की सेंसर की वायर चली गई, टोटल रिवर्स कट ऑफ RPM प्लस मेन वायर, और ये आपकी चल गई चार्जिंग सर्किट। ये पूरी वायरिंग होने के बाद ही हम बैटरी के कनेक्शंस लगा सकते हैं। ये हो गया आपकी कंट्रोलर की वायर। फिर उसके बाद में होती है हार्डनेस में से आने वाली ये छोटी छोटी वायर। तो सबसे पहला ये होता है आपका फ्लैशर। ये फ्लैशर है जो इंडिकेटर को फ्लैश करता है, तो इसे हमने यहाँ लगा देना है। दूसरा ये होता है रिले। तो ये रिले हमने यहाँ लगा देना है, ये चीज़। उसके बाद अब ये आपका होता है 12 वोल्ट सप्लाई में अगर हमको एडवांस में अगर कुछ लगाना है, समझो डेक का वायर लगाना है या फिर केबिन लाइट लगानी है, तो हम इसमें कनेक्शन उसके दे सकते हैं। ये हो गई आपकी कंट्रोलर के अंदर के डब्बे की टोटल वायरिंग। तो ये हो गई दोस्तों आपके कंट्रोलर की वायरिंग। अब हम चलते हैं इसके फ्रंट पे चलते हैं, जो हेडलाइट के पास आता है। तो हेडलाइट के पास अगर हम आते हैं तो हमें मिलता है हार्नेस का ये वाला पॉइंट। इसे हम साइड में रख देते हैं, इसका काम हो गया। अब हम आते हैं इस पॉइंट पर। तो यहाँ पर हमें सबसे पहले ये चाबी स्विच हमारा लगा रहेगा। चाबी स्विच के नीचे का फीमेल कनेक्टर ये हम लगाएंगे वायरिंग हार्नेस के मेल कनेक्टर ऐसे। तो इसमें आप सबसे पहले चाबी स्विच की वायर डालेंगे। अब मैंने आपको कंट्रोलर की वायर में बताया था कि एक मेन वायर जोड़ी जाती है। वो मेन वायर ये देखिए, ये आ गई। तो चाबी स्विच में रेड कलर में 48 वोल्ट करंट जाएगा। चाबी हम ऑन करेंगे, ऑन करने के बाद में ये यहाँ से रिटर्न करंट जाएगा। ये कलर, ये देखिए, ये कलर, ये रिटर्न करंट आएगा। ये देखिए उसी कलर में जो कंट्रोलर की मेन वायर में जाएगा। ठीक है, ये हो गया है चाबी स्विच का काम। इसके बाद हम आते हैं थ्रोटल पे। ये आ गया थ्रोटल आपका। ठीक है, ये हो गई इसकी वायर, एक 3 पिन फीमेल, एक 2 पिन फीमेल। ठीक है, अब इसको हम कनेक्ट करेंगे। थ्रोटल में हमने जो कलर वहाँ पर देखा था वही कलर की वायर हमें यहाँ मिल गई है। रेड में सफ़ेद पट्टा, ब्लैक में सफ़ेद पट्टा और ग्रीन में सफ़ेद पट्टा। यहाँ पर हम थ्रोटल की फीमेल वायर को कपलर अटैच कर देंगे। रेड में रेड, देखिए रेड में रेड, ब्लैक में ब्लैक और ग्रीन में ब्लू। सेम कलर कोड हमारा कंट्रोलर के पास गया हुआ है। ठीक है, देखिए अब हमने रिवर्स में वायर डाली है जामुनी और पिंक कलर की कंट्रोलर में। तो ये जामुनी और पिंक कलर की मेल कपलर और ये फीमेल कपलर आ गई है एक्सीलेटर के रिवर्स की। तो ये हमने इसमें अटैच कर दी है। ये हो गई हमारी चाबी स्विच, ये रिवर्स, ये एक्सीलेटर। अब ये हमने डाली है RPM में। ये RPM कंट्रोलर में लगाई थी। ये हम मीटर के RPM में इस वायर को अटैच करेंगे। ये आपकी थ्रोटल की हो गई, चाबी स्विच हो गई। उसके बाद में हैंडल में आपने लेफ़्ट राइट स्विच लगा दिया। ये राइट में आ गया, एक स्विच आपका राइट में आ गया। ये हेडलाइट का, और एक हॉर्न वाला स्विच, ये हॉर्न हेडलाइट अपर डिपर का और इंडिकेटर का, ये आ गया आपका लेफ्ट साइड में। ठीक है, अब इसकी कपलर आ गई। ये देखिए, ये 5 वायर वाली एक कपलर आ गई। ये आपकी आएंगी इसके मेल में।
ये फीमेल कपलर मेल में, ये आपने लगा दी। उसके बाद ये आ गई 3 पिन 3 वायर वाली कपलर, इसमें आ गई ये फीमेल, ये मेल, ये आपने लगा दी। इसमें आपका हेडलाइट हॉर्न इंडिकेटर चालू हो जाएगा। ये आ गई आपकी हेडलाइट की राइट स्विच की, ये राइट स्विच की, ये फीमेल कपलर, मेल कपलर, ये आपने ये लगा दी, ठीक है, ये स्विच की। उसके बाद बचता है आपका फीमेल 6 वायर वाली कपलर, ये आपकी मीटर में लगेगी, ठीक है। और ये लगेगी आपकी हेडलाइट का जो मैंने आपको होल्डर दिखाया था सर्वप्रथम, ये उसमें लगेगी। ये हो गई आपकी वायरिंग सामने वाली। उसके बाद एक ये है 12 वोल्ट पॉजिटिव नेगेटिव, ये जाएगा आपका वाइपर में, ये वाइपर का हो गया। उसके बाद में ये 2 वायर निकले, ग्रे कलर की, ब्लैक कलर की अर्थिंग है, ग्रे कलर की 12 वोल्ट सप्लाई हॉर्न की है। तो ये दोनों वायर आपको हॉर्न में डालनी है, ये आपको हॉर्न में डालनी है, ये हॉर्न में चली गई। उसके बाद में आती है आपकी इंडिकेटर और पार्किंग की वायर। तो इसमें होती है ये ग्रीन कलर की एक इंडिकेटर की और ब्लू कलर की पार्किंग की और अर्थिंग कॉमन ब्लैक कलर। दूसरे साइड की होती है येलो कलर इंडिकेटर, ब्लू कलर पार्किंग, इसमें भी ब्लू कलर पार्किंग है और इसमें ब्लैक कलर अर्थिंग कॉमन हो गई। ये आपकी लेफ़्ट और राइट इंडिकेटर की सामने की, ये हो गई पूरी कंप्लीट वायरिंग।